हदीस में यहाँ तक अल्फाजात में हुजूर ने तलकीन किया है नौजवान साहबा, मेरे बच्चे यकीन कर, अगर तमाम इंसान तुल जाए तुम्हें कोई नुकसान पहुंचाने पर नहीं पहुंचा सकते मगर वही कुछ जो अल्लाह ने लिख दिया, और तमाम इंसान जमा हो जाए तुम्हें कोई नफा पहुंचाने पर नहीं पहुंचा सकते जैसा कि अल्लाह ने लिख दिया। तो इंसानों से क्या डरना, न इंसानों से कोई तवक्को न उम्मीद है। इंसानों से उम्मीद न रखो, अल्लाह से उम्मीद, सारी तवक्को उससे रखो, सारा भरोसा उस पर रखो, किसी और पर तवक्को न हो।